आ, ये क्या कर रहा है? ये इतने अश्लील इशारे क्यों कर रहा है मुझे देखकर? पागल हो गया है क्या? आ, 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 क्या कर रही हो दिव्या? देख के नहीं चल सकती हो? सर आप मुझे इससे बचा लीजिए। सर ये मेरे पीछे पड़ा हुआ है और मुझे ना बहुत अश्लील इशारे कर रहा है। सर मुझे बहुत डर लग रहा है, प्लीज आप मुझे इससे बचा लीजिए। 1 मिनट रुको, क्या हुआ? सर देखिए किस तरीके से गंदे गंदे इशारे कर रहा है मुझे। सर स्कूल के गेट से ऐसा करता हुआ आ रहा है। जब मैंने इसे इग्नोर किया और मैं वहाँ से भागने लगी तो ये ना मेरे पीछे पीछे भागने लगा। सर मुझे इसके इरादे बिल्कुल भी अच्छे नहीं लग रहे हैं, प्लीज मुझे इससे बचा लीजिए। क्या कहना चाह रहे हो तुम?